हेलो एवरीवन, यहाँ पे मैं 6 मंथ से ऊपर के बच्चों के लिए एक कोल्ड और कफ़ की होम रेमेडी आपको बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने पान के 2 हैं और उनको अच्छी तरह से कद्दूकश कर लिया है और फिर उसमें से ये जो जूस निकलता है इसी को हमें अपने बच्चे को देना है। इसको आप हाथों से दबाकर या फिर किसी छन्नी की मदद से भी निकाल सकते हैं। इस जूस में आपको कुछ और नहीं मिलाना है, आपको यही जो जूस है बच्चे को अब देना है। इसके लिए आप किसी ड्रॉपर की मदद ले सकते हैं या फिर आप इसको चम्मच से भी दे सकते हैं। आप इसको अपने बच्चे को 0.5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। इससे उसको कोल्ड और कफ़ में काफ़ी आराम मिलेगा। पर कोशिश करिए जब आपको बच्चों को देना हो तभी आप इसको बनाइए।